सो गाइस, हेलो, नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऑल इंडिया परमिट। मेरा नाम है हर्ष और आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं रेड रूस्टर के परफॉर्मेंस स्लिप ऑन एग्जॉस्ट के बारे में। सो ये मैंने स्पेशली अपनी हिमालयन के लिए मंगाया है। इसमें कंपनी जो क्लेम करती है कि इसमें इस एग्जॉस्ट में पावर जो है काफ़ी आपकी बाइक में इंक्रीज हो जाएगी, इम्प्रूवमेंट हो जाएगी कुछ ना कुछ परफॉर्मेंस में। उस पर हम लोग नहीं जाएंगे आज। ये मैंने प्योरली सिर्फ और सिर्फ मैंने साउंड पर्पज से मंगाया है, क्योंकि मैं अपनी एग्जॉस्ट की जो नोट थी वो सुन के काफ़ी ज़्यादा बोर हो गया था। मेरे को कुछ चेंज चाहिए था उसमें। इस वीडियो में हम लोग इसको जल्दी से अनबॉक्स करेंगे। मैं आपको अंदर का कंटेंट दिखाऊंगा क्या क्या है इसमें, एंड इसको हम लोग इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के बाद मैं आपको इसका साउंड चेक दूंगा विद डीबी कलर एंड विदाउट डीबी कलर, एंड एक साउंड चेक इसमें वीडियो में रहेगा जो कि रहेगा मेरे स्टॉक हिमालयन के एग्जॉस्ट का। सो अगर आप लोग चैनल पे नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर लेना। इस एग्जॉस्ट से रिलेटेड कुछ भी अगर आप लोग को पूछना हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मेरे से पूछ सकते हो। Without any further ado, let's start with this video. So guys, अनबॉक्सिंग के लिए सीजर में ले आए हैं अपने पास, एंड सबसे पहले हम लोग इसको काट लेते हैं ऊपर जो रैपिंग दी हुई है। एंड ये एग्जॉस्ट जो है मैंने LRL मोटर्स से मंगाया है। आप उनकी वेबसाइट पे जाके देख सकते हो क्या प्राइस का आप लोग को एग्जॉस्ट पड़ेगा। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक भी प्रोवाइड कर दूँगा एग्जॉस्ट की। तो यहाँ लिखा रहता है कस्टम इंजीनियर्ड एग्जॉस्ट सॉल्यूशन फॉर हिमालयन एंड रेड रूस्टर परफॉर्मेंस एग्जॉस्ट सिस्टम ऑल्सो अवेलेबल फॉर रॉयल इनफील्ड, KTM, यामाहा, बजाज एंड होंडा। इतनी बाइक्स के लिए भी ये आता है। बाकी यहाँ पे रेड रूस्टर परफॉर्मेंस पावर एट प्ले इन्होंने अपना लोगो दिया एंड वेबसाइट का अपना URL दे दिया है यहाँ पे। पहले हम लोग पैकिंग ऊपर के पूरा प्लास्टिक निकाल दे रहे हैं जो कि किसी यूज़ का नहीं है हमारे। एंड यहाँ पे हम लोग को मिलेगा लिखा हुआ हाई परफॉर्मेंस स्लिप ऑन एग्जॉस्ट सिस्टम, लाइट वेट एग्जॉस्ट है, स्पोर्टी एग्जॉस्ट नोट है। एग्जॉस्ट नोट की वजह से ही मैंने ये मंगाया है मेनली। एंड इसमें जो इसका मॉडल है हिमालयन के लिए आया है दैट इज़ वर्टेक्स मॉडल से आता है ये हिमालयन के लिए। देन इस साइड में बॉक्स के यहाँ पे वर्टेक्स की ब्रांडिंग दी हुई है, रेड रूस्टर की ब्रांडिंग दी हुई है, वर्टेक्स लोगो दिखा हुआ है। कुछ ऐसा बॉक्स है साइड से, नीचे से बिल्कुल प्लेन है। यहाँ की बात करें तो इन्होंने जो है उन्होंने लिखा हुआ है रेड रूस्टर परफॉर्मेंस स्लिप ऑन एग्जॉस्ट स्पोर्टी नोट ग्रेटर पावर आउटपुट। जैसे कि मैंने आपको बताया कि कंपनी क्लेम कर रही है कि पावर आउटपुट में कुछ इंप्रूवमेंट होगी। देन लाइफ टाइम वारंटी ऑन द बॉडी, ये लाइफ टाइम वारंटी दे रहे हैं अपनी बॉडी पे। लाइट वेट एग्जॉस्ट है, वो मुझे क्या कहते हैं आइडिया लग रहा है बॉक्स की वेट से ही कि काफ़ी लाइट वेट होने वाला है। सिरेमिक वूल पैकेजिंग है एंड डिटैचेबल डीबी किलर है। तो डेसिबल किलर जो है डीबी किलर आप लगा भी सकते हो, निकाल भी सकते हो। तो ये इसके कुछ फीचर्स दिए हुए हैं। टेनिस साइड की बात करें तो यहाँ पे इन्होंने MRP एंड ऑल दिया हुआ। MRP जो है इसकी कितनी लिखी हुई है, 9200 MRP लिखी हुई है एंड सितंबर में ये एग्जॉस्ट है। काफ़ी प्रोटेक्टेड है ये थर्माकोल से, एंड ऊपर गत्ते का बॉक्स भी दिया हुआ है, कार्डबोर्ड बॉक्स, तो वो भी अच्छी प्रोटेक्शन दे रहा है। सो खोलते ही सबसे पहले हम लोग को ये रेड रूस्टर परफॉर्मेंस के बॉक्स के अंदर 66 bhp का स्टिकर कहाँ से आ गया भाई? कैन समवन प्लीज़ एक्सप्लेन दिस टू मी? अगर आप लोगों को कुछ आइडिया है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे बता देना ये 66 bhp का कहाँ से स्टिकर आ गया रेड रूस्टर परफॉर्मेंस के अंदर। एनीवेज, आई गॉट अ फ्री स्टिकर, नो इश्यूज़। थर्मोकोल हम लोग हटाएंगे एंड देन अंदर हम लोग को इसमें मिला है एक चेन ल्यूब, मोटोसॉल कंपनी का चेन ल्यूब इन्होंने मेरे को दिया है साथ में, एंड साथ में इन्होंने मेरे को चेन क्लीनर भी दिया है मोटोसॉल कंपनी का LRL मोटर्स है। सो थैंक यू फॉर दैट, मेरे को ये प्रोवाइड करने के लिए। मैंने सिर्फ एग्जॉस्ट ऑर्डर किया था, बट दैट्स वेरी काइंड ऑफ यू LRL मोटर्स, थैंक यू। अब हम लोग मेन आते हैं एग्जॉस्ट के ऊपर। ये रहा एग्जॉस्ट एंड काफ़ी लाइट वेट एग्जॉस्ट है। मैं कह सकता हूँ उसको हाथ में पकड़ के ही कि वेट इस एग्जॉस्ट का काफ़ी लाइट है। एंड देन साथ में हम लोग को जो स्क्रू दिए हुए हैं यहाँ पे खाली एक ही नट दिया हुआ है, जस्ट वन सिंगल नट। बॉक्स को साइड करते हैं एंड एग्जॉस्ट को हम लोग जो है ओपन कर लेते हैं। सो लेट मी चेक दिस आउट।
सो ये ऐसा है कुछ इसका एग्जॉस्ट, एंड यहाँ पे रेड रूस्टर की ब्रांडिंग भी दी हुई है, यू कैन चेक इट आउट। एंड काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है ये एग्जॉस्ट, आई कैन क्लियरली फील द वेट, बहुत ज़्यादा लाइट है ये। तो ये रहा एग्जॉस्ट, ये दिया है इसके साथ एक नट। सो नाउ लेट्स सी कैसे इसको इंस्टॉल करना है। सो भाई सबसे पहले हम लोग को ये दोनों स्क्रूज ओपन करने पड़ेंगे, तो पहले इसको हम लोग ओपन करते हैं। स्क्रू वो है नीचे लगा हुआ है, इसको हम लोग को ओपन करना पड़ेगा। एंड देन जो सेकंड स्क्रू रहेगा वो ये रहेगा, इसको हम लोग को ओपन करना पड़ेगा। तो ये दो नट्स हम लोग ओपन करेंगे एंड हम लोग का साइलेंसर जो है यहाँ से इजीली स्लाइड आउट हो जाएगा। सो इसको भी लूज कर दिया है एंड इसको तो हम लोग पूरा निकाल देंगे। Off it goes. This is quite heavy. इसका भी हम लोग वेट करेंगे एंड मैं तब आप लोग बताऊंगा वे करके। वेइंग मशीन में आप यहाँ पे नहीं लेके आ सकता हूँ, तो मैं वैसे वे करके आप लोग बता दूंगा कितना डिफरेंस आ रहा है दोनों के एग्जॉस्ट के वेट में। दिस इज़ क्वाइट हैवी, बहुत ज़्यादा हैवी है एज़ कम्पेयर टू द रेड रूस्टर। सो नाउ इट्स टाइम टू इंस्टॉल द रेड रूस्टर। सो आई विल बी यूजिंग दिस बोल्ट जो मेरे को इसके साथ मिले हैं, तो उसी से हम लोग टाइट करेंगे इसको। So that's it guys, now the final step, we just need to install these over here. So that's it, we're done with the installation. So अब सुनते हैं कैसे इसके पास। सो गाइस दैट्स इट फॉर द वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। एग्जॉस्ट की साउंड कैसे लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता देना, एंड अगर वीडियो और अच्छी लगी हो तो उसको लाइक भी कर देना। सो सी यू इन नेक्स्ट वीडियो, टिल देन दिस इज मी हर्ष साइनिंग ऑफ। राइड हार्ड, ड्राइव सेफ, टेक केयर, बाय बाय।